तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल में आपका रोहन। और भाई लोगों, आज की वीडियो की रिएक्शन एक नंबर है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना। तो करते हैं अपन वीडियो स्टार्ट। इससे बेटर गू खा लेता। जलवा है हमारा। अगला एपिसोड स्टाइल है बाबू भैया, राजू का स्टाइल। बात करता है यार, लेकिन लौंडा यहाँ नहीं रुक। अबे साले, ये क्या हुआ? बेटा मौज कर दी, मौज कर दी वाह बेटे वाह। अरे वाह शेर हो तुम तो। रुको जरा, बुरा लगता है भाई। क्या बात है? कुछ भी। The boss is always right. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। ओ भाई, अगला एपिसोड हाल चक में आ गया। बात करता है यार। अच्छा अरे रुको जरा, मजा नहीं आ रहा है। हम करते हैं प्रबंध। ओरिजिनल है, ओरिजिनल है। म्यूजिक सो हाँ जी भाई लोगों, वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलना। और यार, वो आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है भाई को, तो यार वीडियो को शेयर कर दिया करो यार। और फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।